मुंह के रोग, सूखी खांसी कैसे दूर करें? बहुत आसान सा उपाय है। खाना खाने के बाद आधा चम्मच सौंफ ले लीजिए, इसे चबाकर खाइए। इससे मुंह के रोग और सूखी खांसी दूर हो जाती है। साथ ही पाचन विकार के कारण अगर मुंह से बैड स्मेल आ रही है तो वो भी दूर हो जाती है, और अगर आवाज़ बैठ गई हो तो वो भी खुल जाती है। तो सौंफ के बहुत सारे फ़ायदे हैं। अगर आप और फ़ायदे जानने चाहते हैं तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में दिए गए लिंक पर क्लिक करें। धन्यवाद।